on Samsung S22 Ultra. रख के करो, रख के आराम से। वाह, S22 Ultra अनबॉक्सिंग हो रहा है। वाह, क्या लुक्स किया है। उफ, हाथ में लेने के बाद फीलिंग्स अलग ही आ रहा है। ओह, व्हाट अ लुक्स। पूरा कार्व डिस्प्ले, टाइप सी केबल है ना? टाइप सी केबल, स्टाइलस पेन भी है उसके साथ। एस पेन भी दे दिया है। क्या फोन किया है। कैमरा का जो डिजाइन है सबसे बेहतर है। ठीक है, ठीक है, ठीक है। জাস্ট এখানে কি সিম লাগিয়ে করতে হবে? আনবক্সিং হয়ে গেছে, জাস্ট সেটআপ করব। ওয়াটার লুকস यार, ফিনিশ। ওই সিমটা লাগাও, ওই সিমটা লাগিয়ে দাও। ও, আরেকটা কাজ করতে হবে। কি কালার। গেটের আগে কুপনটা নিতে হবে, তাড়াতাড়ি কর ভাই, ওটাকে পরে তুই কালার দেখাবি। সিমটা লাগা।